है आपका वो फिर से आप ही के अपने ब्लॉगिंग यूट्यूब चैनल ब्लॉग फॉर यू में। और आज का वीडियो होने वाला है भोपाल मध्य प्रदेश के कई प्रसिद्ध पर्यटक स्थलों में से एक पर्यटक स्थल का, जो कि होने वाला है ये भोपाल मध्य प्रदेश में स्थित है वन विहार, इसको नेशनल पार्क भी बोलते हैं। तो आज मैं आपके लिए लेकर आ गया हूँ इस वीडियो में पूरा नेशनल पार्क का व्यू। तो अभी अपन चलेंगे यहाँ से अंदर। अभी मैं खड़ा हूँ उसके मेन गेट पे। और सबसे पहले मैं आपको बात बता दूँ, यहाँ पर आने के दो रास्ते हैं। एक तो अभी इस रास्ते से अपन आए हैं जो कि भद्रा से होकर आता है। भद्रा से जाएंगे अपन चरसपाटा से जाएंगे तो आपको ये गेट दिख जाएगा। और दूसरा गेट होता है भोपाल बड़े तालाब के पास से सीएम हाउस के नीचे से होते हुए लेक व्यू से सामने, वहाँ पर भी एक गेट है। तो अभी अपन ये वाले गेट से आए हैं और यहाँ से वापस जाते जाते निकलेंगे दूसरे गेट से। तो चलिए शुरू करते हैं यहाँ से वीडियो अंदर। और ये अपन मेन गेट पे खड़े हैं। यहाँ पे मेन गेट पे जाने के लिए पहले अपन को टिकट लेनी पड़ेगी। टिकट लेने के बाद अपन अंदर जाएंगे। तो करते हैं प्रोसेस स्टार्ट और करते हैं वीडियो स्टार्ट। तो मेरे को लास्ट तक देखना है क्योंकि अपन को अंदर देखने को मिलेंगे बहुत सारे वन्य जीव। तो अपन इसमें देखेंगे उनके वन्य जीव के वो कैसे रहते हैं, क्या खाते पीते हैं, किस तरह की उनकी लाइफस्टाइल रहती है। और अब अपन चलते हैं यहाँ से अंदर, ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए चलिए शुरू करते हैं। तो ये आ गया खिड़की पे। तो दोस्तों हम लोगों ने टिकट ले ली है। अब हम लोग आ गए हैं वन विहार के मेन गेट के अंदर। और 30 रुपये एक जन का है यहाँ का टिकट। तो हम लोग 2 जन हैं तो हम लोगों ने 60 रुपये दे दिए और अपना टिकट ले ली है। और यहाँ पर नियम है कि आप गाड़ी जो चलाएंगे वो 30 की स्पीड होनी चाहिए कम से कम, इससे ज़्यादा आप नहीं चला सकते। तो अभी हम देखते हैं कहाँ जाना है। यहीं पे पहले हम गाड़ी लगाएंगे और फिर देखते हैं।
पर एक फाइनली हमको घड़ियाल मिला है, बड़ा मगरमच्छ बोलते हैं जिसको। वो वहाँ कोने में लेटा हुआ है। कोशिश करता हूँ मैं आपको दिखाने की, देख लेना अगर दिख जाए तो। ये जो आप लोग इस समय देख रहे हैं दरियाई कुत्ता है। ये बहुत कम केसों में यहाँ मिलता है और किसी तरह मैं उसका वीडियो बना रहा हूँ आप लोगों के लिए।
ब्लॉग आज का जो कि था इस वन विहार का, इसमें हम लोग को देखने के लिए बहुत सारे सांप, घड़ियाल, शेर, चीते और शेरनी भी थी जिसमें, और साथ ही साथ हमने किए बहुत सारे मज़े। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर देना और शेयर कर देना अपने दोस्तों में, साथ साथ सब्सक्राइब कर लेना चैनल को, क्योंकि मैं इस तरह की वीडियो लेके आता रहता हूँ। और दोस्तों दबा देना बेल के आइकन को, ताकि मैं अपना अगला वीडियो ऐसे अपलोड करूँ, मिल जाएगा आप लोग को सबसे पहले। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में किसी अगली लोकेशन पे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।